एक डॉग जो कि जीने के मामले में इंसानों पर मूड दिया। सच में, जहां आम डॉग 10 से 13 साल तक जीते, वह ब्लूई नाम का एक ऑस्ट्रेलियन डॉग जो कि 1910 में पैदा हुआ और 1949 तक जिंदा रहा। ये पूरा 29 साल 5 महीना जिंदा रहा। अगर इंसान की उम्र के साथ तुलना करें तो ये लगभग 203 साल इंसानी उम्र के बराबर। इसने सबसे ओल्डेस्ट डॉग के नाम से गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज किया है। और हाल ही के रिपोर्ट के अनुसार 2023 में बॉबी नाम का एक पुर्तगाली डॉग जो कि 31 साल की उम्र के साथ इस वर्ल्ड रिकॉर्ड को अपने नाम कर लिया है। आपको कौन सा एनिमल सबसे ज्यादा पसंद है? कमेंट करो।